जैब्रोनिक्स K24 USB कीबोर्ड एक सीधा बिना तामझाम वाला पेरिफेरल है जो अफोर्डेबल प्राइस में रिलायबल परफॉर्मेंस ऑफर करता है। ये कुछ हाई एंड कीबोर्ड्स की तरह प्रीमियम फीचर्स के साथ नहीं आता है, लेकिन ये अच्छी परफॉर्मेंस डिलीवर करता है, जिससे ये लोगों के लिए बजट फ्रेंडली और एक्सीलेंट ऑप्शन बन जाता है। अगर आप इसे बाय करने के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। इसमें हमने एक्सटेंसिव रिसर्च करके इस कीबोर्ड के बारे में बताया है, जिससे आप एक सही डिसीजन ले पाएंगे। तो जेनी, क्या तुम इस कीबोर्ड के बारे में और जानना चाहती हो? जी हाँ सर, बिल्कुल। तो चलिए गाइस, ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए इस रिव्यू को शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बताइए। K24 का डिजाइन सिंपल एंड फंक्शनल है। ये एक स्टैंडर्ड लेआउट वाला फुल साइज कीबोर्ड है जो इसे यूज करने में कंफर्टेबल एंड फैमिलियर बनाता है। इसकी बिल्ड क्वालिटी इस प्राइस पॉइंट के लिए डिसेंट है और ये एक मजबूत प्लास्टिक से बना हुआ है जो इसे डेली यूज करने के लिए बढ़िया बनाता है, लेकिन इसमें ज्यादा एक्सपेंसिव मैकेनिकल कीबोर्ड्स की तरह फील नहीं आती है। इसका की फील और टाइपिंग एक्सपीरियंस कैसा है? ये कीबोर्ड मेम्ब्रेन की स्विचेस यूज करता है जो मैकेनिकल स्विचेस के कंपैरिजन में शांत और लेस टैक्टाइल होते हैं। इसके कीज में अच्छा रेजिस्टेंस होता है और ये अच्छी तरह वर्क करता है, जिससे टाइपिंग सेशन काफी कंफर्टेबल हो जाता है और इस कीबोर्ड पर लंबे टाइम तक टाइप करने में थकान नहीं होती है। इसकी कंपैटिबिलिटी और कनेक्टिविटी कैसी है? जैब्रोनिक्स K24 के सबसे खास फीचर्स में से एक इसकी प्लग एंड प्ले USB कनेक्टिविटी है जो इसे सेटअप करने में आसान बनाती है। बस आपको इसे कंप्यूटर से कनेक्ट करना है और ये काम करने के लिए रेडी हो जाता है। ये विंडोज, मैक OS एंड लिनक्स जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ कंपैटिबल है, जो इसे अलग अलग यूजर्स के लिए वर्सेटाइल एंड सूटेबल बनाता है। इसमें एडिशनल फीचर्स क्या क्या है? ये कीबोर्ड चीजों को सिंपल रखता है और साथ ही कुछ एडिशनल फीचर्स भी ऑफर करता है। इसमें मल्टीमीडिया शॉर्टकट कीज भी हैं, जिससे आप वॉल्यूम कंट्रोल, मीडिया प्लेबैक और अदर एसेंशियल फंक्शंस का यूज कर सकते हो। ये एक अच्छा टच फील देता है और कीबोर्ड की यूजेबिलिटी को एनहांस करता है। इसमें कस्टमाइजेबल RGB लाइटिंग और प्रोग्रामेबल मैक्रोज नहीं है, जो कुछ यूजर्स को कीबोर्ड में चाहिए होते हैं। इसकी प्राइस और वैल्यू के बारे में बताइए। जैब्रोनिक्स K24 USB कीबोर्ड का सबसे बिगेस्ट सेलिंग पॉइंट इसकी अफोर्डेबिलिटी है। ये काफी सस्ते में एक सॉलिड टाइपिंग एक्सपीरियंस ऑफर करता है, जो इसे बजट कॉन्शियस कंज्यूमर्स या उन लोगों के लिए फैंटास्टिक चॉइस बनाता है जिन्हें एक रिलायबल कीबोर्ड की जरूरत है। अपने कॉम्पिटिटिव प्राइस की वजह से ये कीबोर्ड बहुत सारे यूजर्स के लिए एक्सेसिबल बन जाता है। अब इसके प्रोज और कॉन्स बताइए। तो चलिए दोस्तों, अब इसके प्रोज जान लेते हैं। इस कीबोर्ड का सेटअप करना काफी इजी है। आपको बस इसे USB पोर्ट में प्लग करना है और ये बिना किसी सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन के यूज करने के लिए रेडी हो जाता है। इसके मेम्ब्रेन की स्विचेस कंफर्टेबल टाइपिंग एक्सपीरियंस ऑफर करते हैं, जिससे ये ज्यादा टाइम तक यूज करने के दौरान थकान को कम करता है। इसके मल्टीमीडिया शॉर्टकट की एसेंशियल फंक्शंस जैसे वॉल्यूम कंट्रोल और मीडिया प्लेबैक के लिए क्विक एक्सेस प्रोवाइड करते हैं। ये कीबोर्ड वेरियस ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ कंपैटिबल है, जैसे विंडोज, मैक OS और लिनक्स, जो इसे बहुत से यूजर्स के लिए सूटेबल बनाता है। ये कीबोर्ड बजट फ्रेंडली है, जिससे ये बहुत से यूजर्स के लिए एक्सेसिबल बन जाता है। तो चलिए अब इसके कॉन्स जान लेते हैं। इस कीबोर्ड का प्लास्टिक कंस्ट्रक्शन अपने प्राइस के हिसाब से तो मजबूत है, लेकिन ये मेटल और हाई क्वालिटी मटेरियल्स वाले एक्सपेंसिव कीबोर्ड जितना टिकाऊ नहीं है। इसमें कस्टमाइजेबल RGB लाइटिंग, प्रोग्रामेबल मैक्रोज और एक्स्ट्रा USB पोर्ट जैसे एडवांस फीचर्स नहीं है, जिससे ये ज्यादा कस्टमाइजेबल ऑप्शन चाहने वाले यूजर्स के लिए डिसअपॉइंटिंग हो सकता है। इस कीबोर्ड का डिजाइन काफी सिंपल एंड फंक्शनल है, लेकिन ये हाई एंड कीबोर्ड्स की तरह प्रीमियम लुक और फील नहीं देता है। जैब्रोनिक्स K24 USB कीबोर्ड एक बजट फ्रेंडली पेरिफेरल है जो कम प्राइस में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देता है। इसमें हाई एंड मॉडल्स की तरह फीचर्स नहीं है, लेकिन ये टाइपिंग कंफर्ट और रिलायबिलिटी प्रोवाइड करता है। अगर आप एक सस्ता कीबोर्ड सर्च कर रहे हो जिस पे आप काम कर सको, तो ये कीबोर्ड एक्सीलेंट चॉइस है। चाहे आप एक स्टूडेंट हो, कैजुअल टाइपिस्ट हो या कोई ऐसे पर्सन हो जिसे अच्छे बैकअप कीबोर्ड की जरूरत है, तो आप जैब्रोनिक्स K24 को कंसिडर कर सकते हो। Amazon पर इसकी रेटिंग 3.8 की है और ये आपको 200 से 300 रुपए तक में मिल जाएगा। अगर आप इसे बाय करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक को जरूर चेक करें। हमने काफी एक्सटेंसिव रिसर्च करके इस कीबोर्ड का रिव्यू किया है, ताकि आपको इस कीबोर्ड के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिले। इसलिए इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। अगर आपको ऐसी ही इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखनी है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाएं, जिससे आपको हमारे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन पहले मिलेगी। तो गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में एक ऐसे ही इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट के साथ। तो डिस्कवर, डिसाइड एंड बाय व्हाट यू नीड।